तुलसी गोबार्ट से लेकर सभी फाइव आईज के जितने भी खुफिया अधिकारी हैं वो इंडिया आए हुए हैं नई दिल्ली में आए हुए हैं वो कल से आए हुए हैं रविवार को पहुंच गए थे वो उनके साथ मुलाकात की प्रधानमंत्री साहब ने भी मुलाकात की तुलसी गोबाट के साथ और उनसे रिक्वेस्ट की है कि वो जो जितने भी भारत विरोधी तत्व हैं अमेरिका के अंदर उन पर कार्रवाई करे एस एफ जे को बैन करे न्यूजीलैंड वालों से मुलाकात की न्यूजीलैंड वालों को भी यही बोल रहा कि जो भारत विरोधी तत्व है उन पर कार्रवाई करे वो कार्रवाई किस पे करते हैं वो बताएंगे आपको क्योंकि आप भूल जाना कि मंडिया और उसके दलाल कुछ दिखाएंगे मंडिया दलाल दिखा रहे हैं ये देखो जी डोबाल साहब भी मिले रक्षा मंत्री साहब भी मिले सभी मिल रहे हैं तुलसी गोबाट से तुलसी गोबाट से क्यों मिल रहे हैं किसको बचाने की इतनी लंबी प्रक्रिया चल रही है ये किसको बचाने की दूसरी तरफ तुलसी गौवाट जैसे ही इंडिया आए उससे पहले उसने टैरिफ लगा दिया ट्रंप ने टैरिफ लगा दिया टैरिफ तो अपने देश पर लगा है आपको बताते डिटेलमेंट और पन्नू ने फिर वीडियो जारी कर दिया वीडियो भी आगे जारी हो गया वो भी आपको सुनाएंगे लेकिन उससे पहले जो थैंक्स बटन के ऊपर ये अपना पुलक हसरिया डॉलर भेजे हैं जिन्होंने सुरजीत सिंह सौ रूपये कमल सिंह सौ रूपये थैंक्स बटन के जरिए जो भेजे हैं बहुत बहुत धन्यवाद इन भाइयों का अब करते हैं बात आपको तुलसी गोपाट के साथ किन मुद्दों पर बातचीत हुई है अब अभी तक तो और न्यूज भी दिखा देती, और बोल देती है।, सकता है इन मुद्दों पर बात हुई होगी बड़े कमाल की बात नहीं है, वो सकता है इन पर बात हुई हो नेशनल इंटेलिजेंस की डायरेक्टर तुलसी गबार्ड और भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार के बीच दिल्ली में उच्च स्तरीय सुरक्षा बैठक हुई इसमें दोनों देशों के बीच सुरक्षा संबंधी मुद्दों पर गहन विचार विमर्श हुआ उस पर पर चर्चा हुई? इसकी आधिकारिक जानकारी सामने नहीं हो क्या चलो बताएंगे अमेरिका में अब खालिस्तानियों को भारत विरोधी गतिविधियां चलाने के लिए जगह नहीं मिलेगी बीस देशों के खुफिया विभागों के प्रमुखों के साथ हो रहे सम्मेलन में अजीत डोभाल और तुलसी गबाट के बीच खास बैठक हुई बैठक में दोनों देशों ने खुफिया जानकारी साझा करने के तरीकों को मजबूत करने पर चर्चा की भारत अमेरिकी वैश्विक राजनीतिक के साथ सुरक्षा क्षेत्र में मिलकर काम करेंगे इनके लिए अपनाए जाने वाले तौर तरीके पर चर्चा हुई आतंकवाद और उभरती हुई टेक्नोलॉजी से पैदा होने वाले खतरों सहित विभिन्न सुरक्षा चुनौतियों का सामना करने के लिए आपसी सहयोग बढ़ाने पर चर्चा की गई प्रशांत महासागर में सुरक्षा आतंकवाद पर चर्चा हुई तुलसी गौबाट कई देशों की यात्रा पर निकली हुई है ये बोल रहे भाई हमने सभी विषयों पर चर्चा की है ग्रो के आई पर भी चर्चा हुई क्या वो ग्रो के आई जो इन्हें दस साल ग्यारह साल में मिलकर मेहनत करके चिंटू मिंटू तैयार किए थे वो ग्र, ग्रो के आई सब की धजियां उड़ा रहा है वो सब की धजिया उड़ा रहा ग्रो के आई उस पर चर्चा किया नहीं की सबसे बड़ी बात तो ये थी कि उस पर चर्चा होनी चाहिए थी जो कि नहीं हुई हमारे कोई नहीं लग रहा है उस पर चर्चा हुई होगी नहीं तो ग्रो के आई को बैन करके देखो क्या करे गो के आई का मालिक कौन है हेलन मस्क और मस्क आजकल नया मतलब के हुआ है नया अनदाता अमेरिका में टारगेट पर है बुजुर्ग भारतीय ग्रीन कार्ड धारकों को कार्ड सरेंडर करने के लिए किया जा रहा है मजबूर यह तो ता ताजा न्यूज चल रही है अभी लेकिन आपको सुनवाते हो वीडियो जो वीडियो अभी उसने जारी किया पन्नू ने जारी किया है वीडियो थोड़ा ध्यान से सुनना लंबा ज्यादा हो जाएगा लेकिन आपको शॉर्ट में सुना देंगे ना सोट में सुनना इसको तब तो आपकी समझ में आएगा कि इसमें है क्या इसके अंदर ऑफ छत्तीसिंग बीजेपी गवर्नमेंट लेड बाई प्राइम मिनिस्टर वाजपेई एग्जैक्टली ए डेट बिफोर यूएस प्रेसिडेंट बिल क्लिंटन वॉज अराइविंग इन इंडिया एंड वाइल Clinton was still in India. Five local men were killed and falsely shown as Pakistani-based terrorists. But in 2006, the CBI admitted that these were innocent locals who were picked up and killed to cover up an Indian covert operation against the Sikh people of Kashmir. 25 years later, the truth has finally come out. An Indian army captain, Rator, after years in hiding and on the run, finally reached the U.S. He met me in person several times in my this very office in New York, and gave chilling details. He was leading one of the two groups of firing squad that ruthlessly killed six in Chhattis, Singh, Pura. Rator has been haunted by the Indian government since then. I was told by Captain Rathore that the BJP government is still out to kill him, as he is the sole survivor of the firing squad that carried out the broad daylight killing of six at Chanti Singhpura. I am is The six killings happened just before US President Bill Clinton's visit to India, the first by an American president in two decades. The timing was significant, as India, under its first BJP Hindutva government, had become nuclear.

राठौड़ था जिसने सिखों की हत्या की थी वो अमेरिका पहुंच गया अब पता लगे अमेरिका के पास क्या क्या है जो ट्रंप बोलता है ना कि राज उजागर कर देंगे राज उजागर कर देंगे

कैसे मतलब नरसृंगार किया जाता है इससे आपको पता लगेगा तो जे एण्ड के अंदर सिखों की हत्या हुई थी उनको दीवारों के साथ लगा के गोली मारी गई थी ये दिखाने के लिए कि देखो पाकिस्तान से टेररिस्ट आए थे फिर यहाँ पर मुद्दा अगर ये भी उठ जाए तो पुलवामा में कहाँ से आया था आर फिर वो तकलीफ शुरू हो जाएगी तकलीफों का दौर शुरू हो, हो जाएगा लोगों का मेरे को पता है क्योंकि पहले भी इस मामले में केस खा चुके हैं हम अगर इनको बताना शुरू कर दिया तो लेकिन कितनी उम्मीद करोगे प्रधानमंत्री साहब आप ये बताओ मतलब कुछ बहुत ही बड़ा होने वाला है जिसमें कि सभी देशों के इंटेलिजेंस के प्रमुख आए हुए हैं और वहां पर मंडी और उसके दलाल आपको सच्चाई नहीं दिखाएंगे बिल्कुल नहीं दिखाएंगे वो तो कल पता लग जाएगा आप लोगों की इसके बारे में क्या राय है अपनी राय रखना आपकी राय का इंतजार रहेगा सभी साथियों को राम राम नमस्कार आधार सत्यकाल वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को जरूर दबाना दोस्तों दीपक यूट्यूब चैनल बात आकर सच की करेंगे अक् सच की बात हम करेंगे वीडियो को शेयर करने की जिम्मेवारी आप लोगों की है गज के आंखों वाहि जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह